आज की वीडियो है खांसी यानी कफ को ठीक करने के लिए कुछ इंग्रेडिएंट बताए हैं जो आपको पंसारी की शॉप से मिल जाएंगे। वीडियो पूरा देखना ध्यान से। हेलो जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। आज की वीडियो है हमारी हिंदी में और ये है खांसी के लिए। आपको किसी भी तरह की खांसी हो उसके लिए ये इलाज है, क्योंकि ये हमारा आजमाया हुआ है और हम 40 साल से इसको अपना रहे हैं। सबसे पहले आपने लेनी है पीपली, और आपको ये सब इंग्रेडिएंट के जो जितना भी आपको बताया जा रहा है आपने उतना ही लेना है, और ये इंग्रेडिएंट मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी। और दूसरा है ये तवासीर, ये देखिए ऐसे सफ़ेद मिश्री जैसी होती है। और जितना भी मैंने बताया है, जो 20 ग्राम है उसको 20 ग्राम ही लेना है, और जो 60 ग्राम है उसको 60 ग्राम ही लेना है। और ये है कूजा मिश्री, ये देखिए आपको साइड में दिख रही होगी, ये मैंने तोड़ के रखी हुई है। और ये कूजा मिश्री होती है। और ये भी आपने जितना आपको बताया जा रहा है उतना ही लेना है, क्योंकि आप इसकी मात्रा कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हो तो उसका फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपको नुकसान ही होगा। और ये है छोटी इलायची, ये 20 ग्राम लेनी है। और बड़ी इलायची है जो वो भी आपने 20 ग्राम ही लेनी है। जितनी भी मात्रा आपको बताई जाएगी आपने उतनी ही लेनी है मात्रा। और शहद के साथ आपको ये दवाई देनी है। आपको किसी भी किस्म की खांसी हो, कितनी भी खांसी हो, तो आप इससे ठीक हो सकते हो। और वीडियो को आप पूरा ध्यान से सुनना और बाद में आप देखना कि इसमें क्या क्या डाला गया है। ये है बड़ी इलायची, और आप सबको पता है कि इसके कितने फ़ायदे हैं। ये है मैंने लिया दालचीनी पाउडर और ड्राई जिंजर। आप अगर आपके पास साबुत हो तो आप उसको भी ले सकते हो, और उसको पीसना है। ये देखिए आप ड्राई जिंजर कैसे होता है। और इसके फ़ायदे अगर आप जानना चाहते हो तो आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हो, लेकिन ये मैंने गूगल पर सर्च नहीं किया है। ये हमारे घर का, हमारे डॉक्टर का नुस्खा है, और जो हम बचपन से इसको ले रहे हैं। और ये देखिए आप, ये इतने ही इंग्रेडिएंट हैं। पीपली है 60 ग्राम, दालचीनी 10 ग्राम, छोटी इलायची 20 ग्राम, बड़ी इलायची 20 ग्राम, तवासीर 60 ग्राम, कूजा मिश्री 80 ग्राम और ड्राई जिंजर 10 ग्राम। तो आपने ये सारे इंग्रेडिएंट ऐसे ही लेने हैं और इनको पीस लेना है मिक्सी में। और आपने इसकी कैसे बनानी है खुराक वो भी मैं आपको बताऊंगी। आपने जब ये पिस जाएगी तो इसको छान लेना है। और छानने के बाद एक होता है टेबल स्पून और एक होता है टीस्पून। जो छोटा होता है टीस्पून वो 1 टीस्पून लेना है आपने, मतलब पूरा भर के भी नहीं लेना है, बराबर लेना है उसके ऊपर ऐसे। और उस जो 1 टीस्पून होगा उसकी आपने 5 खुराकें बना लेनी है, बिल्कुल एक जैसी ही होनी चाहिए। 5 पूड़ी बनानी है। और उनको आपने शहद के साथ आधा चमचा शहद और 1 पूड़ी जो आपकी बनाई होगी 1 खुराक वो लेनी है। ये मैं बहुत कम कम सामान ले रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी मिस्टेक हो गई थी, तो मैंने ये थोड़ा थोड़ा सामान लेकर मैंने ये देखे 1 महीने की ये बन जाएगी जो मैंने बना रही हूँ। और आप ये बनाकर रखोगे तो आपके 1 साल तक आराम से चल जाएगी। कितनी भी खांसी हो तो आपको डॉक्टर के पास बहुत कम जाना पड़ेगा। जैसे छाती जाम हो जाती है बिल्कुल बलगम से, और खांसी हो जाती है बहुत, कैसी भी खांसी हो उसके लिए बहुत ही कारगर दवाई है ये, क्योंकि हम अपने बचपन से इसको लेते आ रहे हैं। और ये वैद्य का बताया हुआ, जो वैद्य होते हैं उनका बताया हुआ ये नुस्खा है। और मैं अपने घर में हमेशा ये बनाकर रखती हूँ इस दवाई को। ये देखिए बना लिए और इसको मिक्सी में पीस भी दिया है। अब हम इसको छान देंगे और इसमें ये भी पाउडर दोनों मिक्स कर देंगे, तो ये हमारी दवाई बन जाएगी 1 महीने की। आप जितना मैंने इंग्रेडिएंट बताए हैं उतने ही आपने डालने हैं, तो आराम से 1 साल चल जाएगी। ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, बहुत सस्ती बन जाती है। ये 300 रुपये में आ जाएगा पूरा सामान। जो छिलका बचा हुआ है इसमें आप और सौंफ अजवाइन डालकर चाय में डाल सकते हो चुटकी चुटकी। ये सब मिक्स कर देना है और शहद के साथ इसको लेना है।
मैं फिर से बता रही हूँ, आपको टीस्पून लेना है और जिसकी 5 खुराक बनानी है और शहद के साथ इसको लेना है। यह देखिए, ये है इसकी 1 खुराक। आपको इतनी ही दवाई लेनी है और आपको शहद के साथ इसको मिक्स करना है, मिक्स करते जाना है अच्छे से। जब ये मिक्स हो जाएगी तब इसको अपने बच्चे को देना है। चाहे कोई बच्चा हो या कोई बड़ा हो, हर कोई ले सकता है इस दवाई को। इस दवाई के बहुत बेनिफिट हैं और ये दवाई हम खुद यूज़ करते हैं अपने घर में। और इसको जैसे आपको बलगम है, खांसी है, कफ है और छाती सांसा करती है, जुखाम है, तो आप इस दवाई को लेकर उसके बाद आपको 1 घंटा कुछ भी ठंडा नहीं लेना है। और अगर आपको ज़रूरत है तो आप कोसा पानी, गुनगुना पानी ले सकते हो, अदरवाइज़ तो आपको कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको इसको देखो ऐसे बिल्कुल मिक्स कर देना है और इतनी ही क्वांटिटी में आपको दवाई ये लेनी है और अपने बच्चे को दे देनी है। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताना और ये लेनी है प्योर हनी के साथ। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट करके बताना ये वीडियो कैसा लगा। थैंक यू वीडियो देखने के लिए।